ये दोनों स्पीकर को हम साइड में रख देंगे। उसके बाद दोस्तों इस होम थिएटर को हम पलट लेंगे इस प्रकार से, और पलटने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये स्क्रू लगे हुए होते हैं साइडों में, इनको दोस्तों हमें रिमूव करना है और हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते और आपको दिखाते हैं। इसको रिमूव करते हैं। इस प्रकार इसको खोलते हैं और देखते हैं। ये इसका सर्किट है और सर्किट को हम चेक करेंगे। इसमें दोस्तों साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है। इस प्रकार से आपको खोल के दिखाते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते और आपको दिखाते हैं।